हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास आया है LG का मोबाइल। बैक पैनल हमने निकाल दिया, अभी तुरंत निकाला है। इसमें ये प्रॉब्लम है, कस्टमर ने बताया रिंगर नहीं बज रहा है, स्पीकर की प्रॉब्लम है, स्पीकर बज नहीं रहा है। सॉन्ग वगैरह सुनते हैं, जैसे वीडियो कॉल पे बात कर रहे हैं तो साउंड बाहर आ नहीं रहा है। तो इसका जो स्पीकर है, ये पुराना वाला स्पीकर है, ये हमने निकाल दिया है, नया लगा दिया है। तो मोबाइल एकदम टनाटन हो गया है। फिटिंग करते हैं, ये हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, मोबाइल एकदम रेडी है, परफेक्ट है। अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।